मार बोलना है। भाई अपने गांव के जो भी प्राथमिक विद्यालय या पूर्व माध्यमिक विद्यालय हैं, वहाँ पे सबका एक दायित्व है कि अपने स्कूल का रख रखाव रखें और स्कूल को हरा भरा रखें, समय समय पर पानी का छिड़काव जरूर करें पौधों में, और जो भी स्कूल में जितने पेड़ पौधे हैं इनकी सुरक्षा करें और इन्हें पानी से हमेशा मतलब सुबह शाम पानी दें, ताकि जो स्कूल का वातावरण एकदम हरा भरा रहे। आप देख सकते हैं यहाँ जितने भी पेड़ पौधे हैं बहुत ही सुंदर हैं और बहुत ही हरे भरे। ये सब हम सबका दायित्व है। अपने गांव के जितने भी स्कूल हैं इनका अच्छे से रख रखाव करें। जरूरी नहीं कि जो हमारे जो सरकारी कर्मचारी हैं वही ध्यान दें, ये सबको ये ध्यान देना चाहिए, ये सबके लिए है।